নমস্কার এনি টোয়েন্টি ফোর নিউজ চ্যানেলের পক্ষ থেকে প্রত্যেক দর্শক শ্রোতাদের জানাচ্ছি আন্তরিক অভিনন্দন ও স্বাগতম আমি স্বর্ণালী মিশ্র মণিপুরের গন্ডগোলের জন্য মহা বিপদে পড়েছেন পেট্রোল ওয়েল ট্যাঙ্কের ড্রাইভাররা শিলচর থেকে তেল নিয়ে পৌঁছতে পারছেন না প্রায় একশো জন ড্রাইভার এদিকে শোনা গেছে প্রায় দুশো জনের অধিক ড্রাইভার আটকা পড়ে আছেন জিরিবামে এভাবে আটকা পড়ে থাকলে ড্রাইভাররা অর্থনৈতিক সংকটে পড়ে যান ওনাদের খাওয়া দাওয়ারও ভীষণ অসুবিধা হয় পনেরো জুন শনিবার শিলচরের ময়নার বন্ধে অয়েল ডিপোতে এক রিলিফ ক্যাম্পের আয়োজন করে নর্থ ইস্ট পেট্রোলিয়াম মজদুর ইউনিয়ন একশো জন ড্রাইভারদের হাতে চাল ডাল তেল সহ বিভিন্ন সামগ্রী তুলে দেওয়া হয় এই রিলিফ ক্যাম্পে উপস্থিত ছিলেন আইওসি ময়নাবন্দের ভিজিএম মাইফুং মারিন অপারেশন অফিসার স্বাগত ইউনিয়নের সভাপতি ফখরুল উদ্দিন উপসভাপতি অনিল কুমার সিংহ সম্পাদক আলিমুল হক চৌধুরী অফিস সেক্রেটারি সুরচন্দ্র সিংহ কালেকশনার আফতার উদ্দিন লস্কর এক্সিকিউটিভ মেম্বার মনোজিল আলী বরবুহিয়া অমিত কুমার সিংহ এবং ভোলা সহ আরো অনেকে রাজুদের প্রতিবেদন আপনারা দেখছেন এনি ফোর চ্যানেল আমাদের চ্যানেল দেখার জন্য চ্যানেলটি সাবস্ক্রাইব করে সঙ্গে থাকুন मणिपुर का है जी मेरे जो ड्राइवर लोग का इम्फाल में डिपो मैनेजर था उस समय से ये लोग को मैं जागता हूँ बहुत तकलीफ करके चलाता है ये लोग मणिपुर का जितना भी ड्राइवर है जब मणिपुर में मैं जब 2015 में था 139 थर्टी नाइन डेज ब्लॉकेट हुआ था उस समय में पूरा बंद था रास्ता ये लोग बहुत तकलीफ से दिमापुर में रहता है वो लोग को एक महीना तक ऐसा नहीं जा पाता है ये कभी जीरीबांग से हो के आता है ये लोग हायरिंग करके बहुत सारे लोग को बंदूक चला के गाड़ी में लग जाता है लकीली किसी का तो अज भी मरा तो नहीं हुआ कोई इंजरी हुआ था ये बहुत तकलीफ से मणिपुर का ड्राइवर लोग ना मणिपुर के लिए सेवा कर रहे हैं तो ये आप लोग तो सोच के किया तो था ना बहुत अच्छा लगा और ऐसा ये जो संबंध है वैसा रखना सबको मदद करना है जब भी आपका काम जब होगा उसमें भी आपको मदद करना इसलिए सब लोग मणिपुर का जो ड्राइवर लोग है ना बहुत तकलीफ से अभी तो उस समय दिमापुर में रात भर गाड़ी चलाता था अभी कब जिरीबा आने के बाद मतलब रात में गाड़ी नहीं चला रहे दिन में चलाते हैं जब रात में गाड़ी चलाता है तो बहुत एक्सीडेंट होता था तो उस समय में बहुत सारा रास्ता है जिमापुर कोयमा रास्ता में बहुत एक्सीडेंट होता था और बहुत सारा कोई भी मरा भी है एक दो एक बार जिरीबा रास्ता में एक मरा था जब हम इम्फाल में था तो इतना ये लोग मेहनत करता है पब्लिक के लिए अपना सब परिवार छोड़ के इतना दूर से आता है तो इसलिए बहुत खुश है कि आज हम लोग का जो यहाँ है ये लोग को थोड़ा सा उन्हें मदद करने का जो प्रोग्राम बनाया है ना ये बहुत अच्छा है भगवान बाबू को कृपा करेंगे ठीक है और और मैं ज़्यादा कुछ नहीं बोलेंगे और हम लोग ऐसा एकजुल मिलके मिल के काम करेंगे और एक साथ मतलब एक साथ मिल के सब करें हम आज जो प्रोग्राम जो हुआ है जो कल ये लोग मेरे पास आके बोला था कि मणिपुर का ड्राइवर लोग बहुत दिन से यहाँ फंसा हुआ है कन्बोई मतलब अभी एक सप्ताह दस दिन हो गया ना नहीं जा पा रहा था क्योंकि जो क्राइसिस इसी ने जो हुआ था उसके लिए ये लोग गिरीबा में भी अराउंड टू हंड्रेड फोर्टी जो अभी ड्राइवर मणिपुर का ड्राइवर फंसा हुआ जो जो तो उधर में नहीं बस नहीं जा पाया यहाँ पर जो था वो गुवाहाटी से भी आया यहाँ से लौट करके था बहुत दिन से ये लोग अभी हंड्रेड सेवन अभी जो तो यहाँ है तो हम लोग का मणिपुर का बाइक मतलब ड्राइवर और साथी लोग सब लोग यहाँ पर है तो मतलब ये तो गेस्टर्ट जो आप लोगों ने दिया डेप यू ने सबसे पहले धन्यवाद देता हूँ आप लोग यूनियन को कि अपना भाई लोग को साथी लोग को इस मतलब इस कठिन मौका मतलब टाइम पे आप लोग थोड़ा सा उन्हें से मदद जो दिखा रहा है ना ये बहुत अच्छा बात है जो हज़ार रुपया देने से हज़ार दस हज़ार बीस हज़ार देने वाला नहीं है फिर भी एक छोटा सा जो तो लब टोकन तो वो लव देता है ना ये लोग वो लोग जिंदगी पर वो लोग याद रहेगा कि आप लोग ने मदद किया है हम लोग को